अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? और अल्लाह से दुआ करती हूँ कि आप हमेशा खुश रहें और अच्छे हैं, खुशी रहें और हमेशा आपकी तरक्की हो, आपकी फैमिली में हमेशा खुशियाँ बनी रहें। बस यही अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ। दोस्तों, मेरा न्यू ब्लॉग यूट्यूब चैनल है हसनैन बेगम चित्रकूट, इसे ज़रूर देखें और शेयर करें, लाइक करें, फॉलो ज़रूर करिए। दोस्तों ओके, नमस्ते, गुड नाइट।